करुणामयी माँ परम प्रभु श्री अरविंद आज ऑनलाइन डिवाइन ग्रेस पाठचक्र रे उपस्थित थिबा मोर अति आपणार समस्त अमृत अभिप्सोपाओ भाई माने माँ एवं श्री अरविंद चरण कमल रे मु समस्त अपा भाई मान कृपाभिक्षा करुछि। आजिर आलोचनार विषय को आमे निर्वाचित करिसंती प्रकृति और विश्व प्रकृति जोटा नेचर एंड नेचर बोली कहउचंती। श्री अरविंद ताको कहउचंती कैपिटल एन नेचर जोटा ताको विश्व प्रकृति बोली कहउचंती। तेणु आजिर विषयटी होची प्रकृति और विश्व प्रकृति भाग 3 भाग 3 आमे आगरु भाग 1 भाग 2 को आलोचना कर सारी एवं जो मान निकट रे एही प्रोग्राम टी पहुंची पारी थिबो जदि से माने प्रकृति और विश्व प्रकृति भाग 2 को जानी पारुथिबे तबे हुए तो आजिर आलोचनाटी सहज ग्राह्य हबो बुझिबा पई। तेणु आमे प्रकृति और विश्व प्रकृति भाग 2 रे जो आलोचना करथिले ता भितरे आमे शेष करथिले जे विश्व प्रकृतिर 3टी चरण अछि। आकु ही कही हमर भाग 2 टी शेष होइतिला। तेणु से 3टी चरण कथा श्री अरविंद कहउचंती ताहा होची प्रथम चरण होची जे देहस्थ जीवन जहाँकि एठी एही भौतिक जगत रे आम अस्तित्वर भूमि होई रही एटा होची प्रथम चरण। एवं द्वितीय चरणटी होची मनोमय जीवन जहाँ मध्य को कि आमे क्रमशः उठिबारे लागिछु एवं जहाँ द्वारा कि आमे आमर देहस्थ जीवनटी को नाना उच्चतर विनियोग क्षेत्र को उत्तोलित कर आनिछु। एवं तृतीय चरणटी थिला एक दिव्य अस्तित्व जहाँकि एकाधार रे से अन्य दुईटर ध्येय होई रही। अन्य दुईटी कहले प्रथम चरण एवं द्वितीय चरण एवं सेमानंकर सर्वोच्च संभावना गुड़िक मध्य को विमोचित करनेबाकू सेमानंकर भूमिटी को फेरी आसी पारुछि। या थिला तृतीय चरण। तेणु मोटामोटी कहबाकू गले प्रकृति और विश्व प्रकृति भाग 2 रो मोटामोटी कथाटी होची जे विश्व प्रकृति जो जोग साधना करे एगुड़िक मध्यरु कौनसीटी को बाद दिया जाई पारिबो नाही। से जो 3टी चरण अछि ताकू बाद दिया जाई पारिबो नाही बरं गोटिए अन्यटीर संयोगीकरण रूपे दंडायमान होइछंती। एवं यह ही परिपूर्णता आम जोगर एवं यह ही उद्देश्य होची विश्व प्रकृति विवर्तन। तेणु ये जो प्रकृति और विश्व प्रकृति विषयटी श्री अरविंद जोग समन्वय ग्रंथरु अणा जाइछि एवं जहाँ आमे आलोचना करिबा बा आलोचना करिसंती से सबु होची सेही दिव्य श्री जोग समन्वय ग्रंथ भितरर ही विषय वस्तु। तेणु आमे जो प्रकृति और विश्व प्रकृति विषय रे आलोचना करिसंती विश्व प्रकृतिर 3टी चरण कथा आमे आलोचना करिसंती। आज आउ एक मनुष्य जीवन को समग्र भाव रे ताको त्रिविध जीवन बोली कहा जाए। एक कथा प्रभु श्री अरविंद कहउचंती जोग समन्वय सेही कथाटी ही वर्तमान आलोचना करिबा एवं प्रकृति और विश्व प्रकृति मध्य रे से जो संपर्क रही से संपर्क को नहीं मनुष्य जीवन को गोटे त्रिविध जीवन बोली कहा जाए। किंतु सबु मनुष्य जीवन को त्रिविध जीवन बोली कहा जिवो नाही। सेही मानक जीवन को कहा जिवो जो माने निजर चेतनार रूपांतर पाई सबु बेले गोटिए पाद आग को बढ़िछंती केवल सेही मानक पई कहा। अर्थात जो माने जोग साधना करबा पाई निजर अभिप्सा एवं संकल्प को नहीं चली सेही मानक पाई एई त्रिविध जीवनटी कौन ता विषय आम आलोचना करबा जहाँ प्रभु श्री अरविंद जोग समन्वय कहते। प्रकृति और विश्व प्रकृति मध्य जो गुड़ रहस्य अच्छी
ताकू नहीं मनुष्य एक शीर्ष स्थान में ठिया होइछि। मनर जो भली भाव में विकसित होइछि से एक शीर्ष स्थान में ठिया होइछि। सूर्य पाखरे पहुँचलाणी बा नेपचून पाखरे पहुँचुची, प्लूटो पाखरे पहुँचलाणी। यही भाव में तार जो चेष्टा जो चली मनर जो विकास धाराटी तार प्रभावित होची, गोटे जिनस ता भीतर अभाव रही से होची आध्यात्मिकता। तेणु से मन जो भली भाव में एक शीर्ष स्थान में पहुँची ताहा होची मनर ही कार्यदक्षता, किंतु ताहा आध्यात्मिकतार कार्यदक्षता भीतर को आसी पारु नाही। किंतु आध्यात्मिकतार जो कार्यदक्षता अच्छी सेथिपाई मन जो भली भाव में अग्रगति करुची से अग्रगतिर आवश्यकता यथेष्ट भाव में रही। एवं सेथिपाई प्रभु कहउचंती जे मनुष्य जहा करुची केवल तार बाह्य रूप को ही परिप्रकाश करुची, तार बुद्धिगत ज्ञान को ही प्रकाश करुची, किंतु प्रकृत ज्ञानगत जो ज्ञान अच्छी ताकू से प्रकाश करू नाही। तेणु ये जो संभावना सब रही अनंत कोटि संभावना रही मनुष्य मान भितर श्रीरंद कहते केवल जदि से मनर चिंताधारा सहित यदि आध्यात्मिकता को जोड़ीदेव तेज अनंत कोटि संभावना मनुष्य भितर रही। एवं यही संभावना सबूर परिप्रकाश पाई ये शरीर हो कारण शरीर होगा अपेक्षा कारण शरीर होगा पड़ो। आ विषय आम प्रकृति विश्व प्रकृति भाग 2 रे आलोचना करुले कारण शरीर कथा। कारण शरीर रे कौन हम ना निजर प्रकृति जहाँ अच्छी ताहा रूपांतरित हेबो एवं ता सांग को भी विश्व प्रकृति मध्य रूपांतरित हेबो। सही संभावना को नहीं जो संभावना मनुष्य भितर देखा देबो। मूल कथाटी होउछि जे मनुष्यर जीवन को 3 थर जन्म ग्रहण करुवा एक त्रिविध जीवन बोली आमे अभिहित करि पारिबा। जो माने जोग साधना दिगरे अग्रगति करुछंती सेही मानक पाई। तब जोग संबंध ग्रंथ रे प्रभु कहउछंती से त्रिविध जीवन कथा कहउछंती। गोटे कथा होछि ही हैज बीन गिवन ए लिविंग फ्रेम इन व्हिच द बॉडी इज द वेसल एंड द लाइफ द डायनामिक मीन्स ऑफ ए डिवाइन मैनिफेस्टेशन। एटा होछि प्रथम जो त्रिविध जीवन कथा प्रभु कहउछंती तार भीतर प्रथम होछि एटा। तार उड़ियाटा हला मनुष्य को एपरि एक शरीर दिया जाइछि जे कि एक पात्र परि गतिशील दिव्य अभिव्यक्ति को धारण करि पारे एवं यह क्रमशः चली। तेणु उदाहरण आम पाखे अभाव नहीं। आम स्वामी विवेकानंद को नहीं पारिबा, प्रभु श्री अरविंद को नहीं पारिबा, मां को भी नहीं पारिबा। एमती अनेक व्यक्ति विशेष अछंती जो माने सही गतिशील जीवन धारा भितर दिव्य शक्ति को प्रकाश मध्य करिसंती। तेणु सार्वजनीन भाव में श्री अरविंद कहउचंती जे जो माने योग साधना करंती से मानकर गोटे जीवनटा त्रिविध जीवन बोली कहा जाए। ता भीतर गोटे जीवन होची एई जीवनटी। कारण ये संभावना रही मनुष्य भितर मनुष्य जदि चाहिब ताको से अख्तियार करि परिबो, निजर नियंत्रण से आनि परिबो। चरैवती चरैवती चरणमयी मधुबिंदती। तेणु जो माने योग साधना भितर आसीबे से माने आग को बढ़िबार जो प्रक्रिया महुमाछी जमी महू संग्रह करे से आग को बढ़िबार जो प्रक्रिया रही से प्रक्रिया भितर ए शरीर होची गोटे पात्र एवं ताकू एक दिव्य पात्र बोली मुक्त कहा जाए। तेणु सही संभावना सबू ए भितर रही। द्वितीयटी होची हिज एक्टिविटी इज सेंटर्ड इन योर प्रोग्रेसिव माइंड व्हिच एम्स एट परफेक्टिंग इटसेल्फ as well as the house in which it dwells and the means of life that it uses. द्वितीय जीवनटी एक कथाटी कहउछि ताहार कार्यकलाप एपरि एक विकास धर्मी मन भितर केंद्रित होई रही। ताहार कार्यकलाप कहले शरीर कार्यकलाप मनुष्य जो शरीर को धारण करछि। तेणु तार कार्यकलाप एपरि एक विकास धर्मी मन भितर केंद्रित होई रही जे कि आपण को परिपूर्ण करी गढ़िबा संगे संगे आपे बास करुथिबा शरीर रूपी गृह को मध्य
परिपूर्ण आनिबा लगी आपणार लक्ष्य रूपे ग्रहण करिछि। जो माने योग साधना भितर देई गति करती से मानक भितरे एई संभावना सब थाए। आपणा को परिपूर्ण करी गढ़े नहले योग साधना जने करि परिबो नाही। से जदि रोग मुक्त न हबो, से जदि वार्धक्य मुक्त न हबो, से जदि दैनन्दिन जीवन जंत्रणा मुक्त न हबो, तेबे से योग साधना किपर करि परिबो। तेणु आपणा को परिपूर्ण करी गढ़िबा संगे संगे आपे वास करुथिबा शरीर रूपी गृह को मध्य परिपूर्ण आनिबा लगी आपणार लक्ष्य रूप से ग्रहण करने को पड़ो, नहले योग साधना आरंभ हम ना। तेणु भाई भणी माने जो मन कथाटी एठे कहुई ताहा हेउछि एक सूक्ष्म स्तर मन। ये साधारण मन कथा कहुई ना, सूक्ष्म स्तर कथा ही कहुई। जेपरी आमर भौतिक शरीर अच्छी, भौतिक प्राण अच्छी, भौतिक मन अच्छी, ठीक सेहीपरि आमर सूक्ष्म शरीर, सूक्ष्म प्राण एवं सूक्ष्म मन भी मध्य अच्छी। योग साधना मार्गरे आमे यदि अग्रगति हेबा तेबे एही सूक्ष्म शरीर, प्राण, मन मानकर उपस्थिति, तांकर कार्यधारा विषय आमको सूचना मिलिबो। किंतु आमे योग साधना भीतर को प्रवेश करिवार अछि। मन करा जाऊ मते ठंडा और काश है, तबे किछु मु मेडिसिन आनिबी, डाक्तर को पचारि बा डाक्तर पाखक जीवी एवं मोर ठंडा काश भल हो, मेडिसिन व्यवहार करी डाक्तर पाखक भल हो। यह हूँ भौतिक शरीर कार्यधारा। किंतु बिना मेडिसिन रे जदि काश ठंडा मोर भल हो जाए, मुझे कौन उपाय करें, जेकोसी गोटे उपाय करी जदि भल हो जाए तेबे ताहा ही होची सूक्ष्म शरीर कार्य। एवं यही कला कौशल को जदि आम प्रकृत में शिखि पारिबा भाई भणी माने आमर डाक्तर और मेडिसिन आउ आवश्यक पड़िबो नाही। माँ कहउचंती जेतेबेले अतिमानस जुगटीए तैयारी हबो सेतेबेले डाक्तर नथिबे कि मेडिसिन मध्य नथिबो, तांकर आवश्यकता भी नथिबो बिल्कुल। माँ कहउचंती थरे देदन नुआपुली मातृक्षेत्र रे प्रति गुरुवार संध्या 7टारे पाठचक्र हुए एवं से पाठचक्र रे अधिकांश दिन मु जोग दिए। गोटे गुरुवार कथा मु सकाळ 9टारे भात खाई यूनिवर्सिटी गली, मोर क्लास थाए 10टारे, संध्या 6टारे बुर्लारू बाहरिले 7टा को मु पहुंची जाए पाठचक्र। से दिन एते कार्य व्यस्त रहिला जे 6टा भितरे मते आउ किछि खाइबा पई समय मिल नथिला, प्रबल भोक होता है। भाविली वर्तमान टिफिन न खाई देदन नुआ पुली चली जीवी, टिके स्पीड रे गाड़ी चलाई देले 7टा पूर्व पहुंची जा लक्ष्य रे बाटे किछि टिफिन खाई देली। एई भली भाबी मु कोन कहली ना बाहरी गली, कारण टिफिन खाइबा को गुरुत्व देली नाही। ए जो खराब रास्ता ट्रैफिक ए जोगु मु ठीक 7टा समय ही पहुंचली, किंतु ता आगुरु आ पहुंचबार संभावना रहिला नाही, किंतु पाठचक्र जोग देली। बाटरे भाबु थाए जे खाइबाटा बड़ कथा नुहे, किंतु मोर पाठचक्र जोग देवाटा ही महत्वपूर्ण। मु सेई हिसाब रे पाठचक्र जाई ठीक समय पहुंची गली एवं पाठचक्र सरीबा भितरे मोर भोक आउ मने ना। पाठचक्र सरू सरू जने अपा कहले आज तांको भाईंकर जन्मदिन, तेणु आपण निश्चय खाई कर जिबे। तेणु मु सेठिरे खाइली, खाई तापरे आसिली। कहवार अर्थ होउची भाई भणी माने यह होउची सूक्ष्म प्राणर कार्य। कारण सूक्ष्म प्राण एभली एक कथा बा एभली एक द्रव्य बा एभली एक गोटे अंग प्रत्यंग आम ताकू कहि परिबा, एभली एक अवस्थिति आम भितर अछि जे कि अन्य प्राण पाखरे मध्य सहजरे पहुंची जाई पारे। ये होची सूक्ष्म प्राणर कार्य। तेणु योग साधना करिबा, भगवत कार्य रे शामिल हेबा, प्रति समय भगवान को कृतज्ञता ज्ञापन करिबा, समस्त को देखिले श्रद्धा करिबा, भल पाइबा, ये सब लक्षण होची सूक्ष्म मनर कार्य। सूक्ष्म मन जार जागृत हो नथिबो, ए सब गुण गुड़िक ता निकट रे हुए तो प्रकाशित न होई पारे।
କିନ୍ତୁ ଏସବୁ ଲକ୍ଷଣ ଗୁଡ଼ିକ ହେଉଛି ସୂକ୍ଷ୍ମ ମନର କାର୍ଯ୍ୟ। ବାହ୍ୟ ଚାକଚକ୍ୟ, ବିଳାସ ବେସନ, କ୍ଷମତା, ପଦବୀ ଆଦିକୁ ନେଇ ବଞ୍ଚିବା ହେଉଛି ଭୌତିକ ମନର ଲକ୍ଷଣ ଓ କାର୍ଯ୍ୟଧାରା। ତେଣୁ ମାତୃରବିନ୍ଦ ଯୋଗଧାରାର ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଆଇଡିଆ ହେଉଛି ଯେ ଚୈତ୍ୟ ସତ୍ତାଙ୍କ ଆବିଷ୍କାର କରିବା। ଭାଇ ଭଉଣୀ ମାନେ, ଚୈତ୍ୟ ସତ୍ତାଙ୍କ ଆବିଷ୍କାର ହେଲେ ସୂକ୍ଷ୍ମ ଶରୀର, ସୂକ୍ଷ୍ମ ପ୍ରାଣ ଏବଂ ସୂକ୍ଷ୍ମ ମନ ସବୁ ଚୈତ୍ୟ ସତ୍ତା ନିୟନ୍ତ୍ରଣ କରିବେ ଏବଂ ସେହି ସମୟରେ ଅତି ସହଜରେ ଏହି ସୂକ୍ଷ୍ମ ଉପସ୍ଥିତି ମାନଙ୍କର ଅନୁଭବ ହୋଇପାରେ। ତେଣୁ ଯେତେବେଳେ ସୂକ୍ଷ୍ମ ମନ ଜାଗ୍ରତ ହୁଏ, ସୂକ୍ଷ୍ମ ମନ ସମସ୍ତଙ୍କର ଜାଗ୍ରତ ହୁଏ ନାହିଁ। ଯେଉଁମାନେ ଯୋଗ ସାଧନାରେ ଆଗକୁ ବଢ଼ନ୍ତି ସେମାନଙ୍କର ସୂକ୍ଷ୍ମ ମନ ଜାଗ୍ରତ ହୁଏ। ଅନ୍ୟମାନଙ୍କ କଥା ତ କହିହେବ ନାହିଁ, କିନ୍ତୁ ଯୋଗ ସାଧନା କଥା ଯେହେତୁ ଆମେ ଆଲୋଚନା କରୁଛନ୍ତି, ଯେଉଁମାନେ ଯୋଗ ସାଧନା ଭିତରକୁ ପ୍ରବେଶ କରନ୍ତି ସେମାନଙ୍କର ସୂକ୍ଷ୍ମ ମନଟି ଜାଗ୍ରତ ହୁଏ ଏବଂ ଯେତେବେଳେ ଜାଗ୍ରତ ହୁଏ ସେ ବ୍ୟକ୍ତିଗତ ପ୍ରଚେଷ୍ଟା ହେଇପାରେ ବା ଶାସ୍ତ୍ର ଅଧ୍ୟୟନ ଦ୍ୱାରା ହେଇପାରେ ବା ଯୋଗ ସାଧନା ଦ୍ୱାରା ବି ହେଇପାରେ। ଯଦି ସୂକ୍ଷ୍ମ ମନ ଜାଗ୍ରତ ହେଲା ସେ ସର୍ବଦା ଅନେକ ଅନେକ ସ୍ୱପ୍ନ ସିଏ ଦେଖେ, ସୂକ୍ଷ୍ମ ମନ ଦେଖେ। ଭୌତିକ ମନ ଯାହା ଦେଖେ ତ ତାହା ହେଉଛି ଆମର ବୁଦ୍ଧିଗତ ଜ୍ଞାନକୁ ନେଇ ସେ ସବୁ ଦେଖିଥାଏ, କିନ୍ତୁ ସୂକ୍ଷ୍ମ ମନ ଯାହା ଦେଖିଥାଏ ତାହା ହେଉଛି ସୂକ୍ଷ୍ମ ଚେତନାର, ମାନେ ଅନ୍ତର୍ଚେତନାର ସିଏ ହେଉଛି ଏକ ପ୍ରଭାବ। ଅନ୍ତର୍ଚେତନା କହିଲେ କ'ଣ ନା, ଯେଉଁ ଆତ୍ମପୁରୁଷ ଆମ ଭିତରେ ଲୁକାୟିତ ଭାବରେ ଅଛନ୍ତି ସିଏ ହେଉଛନ୍ତି ଅନ୍ତର୍ଚେତନା। ତେଣୁ ଅନ୍ତର୍ଚେତନାର ପ୍ରଭାବ ଯେତେବେଳେ ଆମ ଉପରେ ରହିବ, ମନ ଉପରେ, ପ୍ରାଣ ଉପରେ, ଶରୀର ଉପରେ, ସେତେବେଳେ ଯେଉଁ ସୂକ୍ଷ୍ମ ମନଟି ଜାଗ୍ରତ ହେବ ସିଏ ଅନେକ ସ୍ୱପ୍ନ ସିଏ ଦେଖେ। ସେ ଯେମିତି ପରମ ଶାଶ୍ୱତଙ୍କ ରୂପ ଦେଖିପାରିବ ଏଇଭଳି ଅନୁଭବ କରେ, କାରଣ ଯୋଗ ସାଧନା ମାର୍ଗରେ ସେ ଥିବ। ପରମ ଶାଶ୍ୱତଙ୍କ ରୂପ ଦେଖିପାରିବ ଅଥବା ପରିପୂର୍ଣ୍ଣ ସୌନ୍ଦର୍ଯ୍ୟ ଲାଭ କରିବ ଅଥବା ପରିପୂର୍ଣ୍ଣ ଆଚରଣ କରିବ ଅଥବା ପରିପୂର୍ଣ୍ଣ ସତ୍ୟକୁ ପ୍ରକାଶ କରିବ। ଏମିତି ଅନେକ ଅନେକ ପ୍ରକାର ସ୍ୱପ୍ନ ସେ ଦେଖିଥାଏ ସୂକ୍ଷ୍ମ ମନ। ଏହା କେବଳ ସମ୍ଭବ ଯେତେବେଳେ ଜଣେ ଯୋଗ ସାଧନା ଭିତରକୁ ପ୍ରବେଶ କରେ। ଇଏ ହେଲା ଦ୍ୱିତୀୟ ପ୍ରକାର ଜୀବନ କଥା ଶ୍ରୀ ଅରବିନ୍ଦ କହୁଛନ୍ତି। ତୃତୀୟ ପ୍ରକାର ଜୀବନ ହେଉଛି and is capable of awaking by a progressive self-realization to its own true nature as a form of the spirit। ଏବଂ ତାହାର ସେହି ମନ, କେଉଁ ମନ? ଏହି ସୂକ୍ଷ୍ମ ମନ। ତାହାର ସେହି ମନ ନିଜ ପ୍ରକୃତିର ଏକ କ୍ରମାରୋହୀ ଆତ୍ମ ଉପଲବ୍ଧି ଦ୍ୱାରା ଶାଶ୍ୱତଙ୍କ ଏକ ରୂପାୟନ ହୋଇ ଉଠିବାର ସାମର୍ଥ୍ୟକୁ ଆପଣା ଭିତରେ ବହନ କରି ରହିଛି। ତା ଭିତରେ ସାମର୍ଥ୍ୟଟା ଅଛି, ସେ ସାମର୍ଥ୍ୟକୁ ନେଇ ଚାଲୁଛି ତାର ଜୀବନ। କିନ୍ତୁ ତାର ସେ ସାମର୍ଥ୍ୟ ଅଛି ବୋଲି ସେ ନିଜ ତରଫରୁ ସଚେତନ ହେବାର ଅଛି ଏବଂ ନିଜକୁ ଯେଉଁ ସଚେତନ କରାଇବ ନିଜର ସାମର୍ଥ୍ୟଟା, ତାହା କେବଳ ସୂକ୍ଷ୍ମ ମନ ହିଁ କରିପାରିବ, କିନ୍ତୁ ଭୌତିକ ମନ ସେ ସଚେତନ କରାଇ ପାରିବ ନାହିଁ। ଅତଏବ ମନୁଷ୍ୟ ଭିତରେ ସେହି ଦିବ୍ୟ ସାମର୍ଥ୍ୟ ପରିପ୍ରକାଶ ହେବାର ପଥଟି ଖୋଲିଯିବ ଯେବେ ଆମେ ସମସ୍ତେ ମନେ ପକାଇବା ଯେ ମୁଖ୍ୟ ଯୋଗରେ ଭଗବାନ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ ଅର୍ଜୁନକୁ କହୁଛନ୍ତି, ଭଗବାନ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ କହୁଛନ୍ତି ନହିଁ ଦେହଭୃତା ସତ୍ୟଂ ତ୍ୟକ୍ତୁଂ କର୍ମାଣ୍ୟ ଶେଷତଃ ୟସ୍ତୁ କର୍ମ ଫଳ ତ୍ୟାଗୀ ସତ୍ୟାଗୀ ତ୍ୟଭିଧୀୟତେ। ମୁଖ୍ୟ ଯୋଗରେ ଭଗବାନ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ କହୁଛନ୍ତି। ଉଚ୍ଚତର ସ୍ତର କଥା କହିଲେ ଆମେ ଯେଉଁ ଉଚ୍ଚତର ସ୍ତର କଥା, ଯେଉଁ ଉଚ୍ଚତର ସମ୍ଭାବନା, ଏକ ଦିବ୍ୟ ସମ୍ଭାବନା ଆମ ଭିତରେ ଅଛି ବୋଲି ଯାହା ପ୍ରଭୁ ଶ୍ରୀ ଅରବିନ୍ଦ କହୁଛନ୍ତି, ତାହା ମୁଖ୍ୟ ଯୋଗରେ ମଧ୍ୟ ଭଗବାନ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ ଅର୍ଜୁନକୁ କହିଛନ୍ତି। ତେଣୁ ଯେଉଁ ଉଚ୍ଚତର ସ୍ତର କଥା ଭଗବାନ କହୁଛନ୍ତି, ଏ ଶରୀର ଏକ କାରଣ ଶରୀର ହେବାକୁ ପଡ଼ିବ, ତେବେ ଯାଇ ସେ ଉଚ୍ଚତର ସ୍ତର ସହିତ ମନୁଷ୍ୟମାନଙ୍କର ଯୋଗାଯୋଗ ହୋଇପାରିବ, ସଂଯୋଗ ସ୍ଥାପନ ହୋଇପାରିବ। ନଚେତ୍ ସେଇ ଉଚ୍ଚତର ଶକ୍ତି ସହିତ ଯଦି ସଂଯୋଗ ସ୍ଥାପନ ନ ହେବ, ଆତ୍ମାର କେବେ ମୁକ୍ତି ନାହିଁ। କାହିଁକି ନା ପ୍ରକୃତିରୁ ସୃଷ୍ଟ ସତ୍ୱ, ରଜ ଓ ତମ ଗୁଣ ଦ୍ୱାରା ଜୀବାତ୍ମା ଶରୀରରେ ବାନ୍ଧି ହୋଇ ରହିଛନ୍ତି। ତେଣୁ ଏଇ ଯେଉଁ ତ୍ରିଗୁଣ ରହିଲା, ଏ ତ୍ରିଗୁଣର ମୁକ୍ତି ପାଇଁ ଭଗବାନ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ କହୁଛନ୍ତି କର୍ମର ଆବଶ୍ୟକତା ରହିଛି।
कर्मण्य शेषतः शेष उपलब्धि शेष अवलंबन होची कर्म करिवे जो माने कर्म करिवे कर्म माध्यम रे ही ए सत्व रज तम गुण ठारू मुक्ति हबो नहले तार मुक्ति हबो नाही बिना कर्म रे यह असंभव जीवात्मार आत्मा सेते बेले मुक्ति हबो जेबे कर्म हेबो कर्म फल को आशा करिवा व्यतीत कर्म फल रे आशा न एवं प्रत्येक कार्य भगवान कार्य होइथिबो कौन सी कार्य सान नुहे कि कौन सी कार्य बड़ नुहे प्रत्येक कार्य होछि भगवान एवं यह ही कारण शरीर भगवान श्रीकृष्ण कहउछन्ती जे यह ही होछि कारण शरीर तेणु जो कारण शरीर कथा भगवान श्रीकृष्ण कहउछन्ती ताहा होछि उच्चतर स्तरर आभास केवल सेतिकी नुहे बरं यह होछि भारतीय योग साधनार मेरुदंड सदृश एवं यही कारण शरीर हेउछि समुदाय योग पद्धतिर मध्यवर्ती अवस्था कारण शरीर होछि मध्यवर्ती अवस्था कारण शरीर उपरे रहिले उच्चतर सोपान बा उच्चतर स्तर एवं निम्न रहिला आमर आम जो शरीर को धारण करूँ से शरीर भितर मन अच्छी से शरीर भितर प्राण अच्छी ये जो शरीर आम धारण करूँ ये रहा निम्न स्तर जो कारण शरीर तैयारी हो सी रहा मध्यवर्ती अवस्था से श्री अरविंद कहती मैन इज ए ट्रांजिशनल बीइंग बोली कहती कारण से गोटे मध्यवर्ती अवस्था अच्छी किंतु आमे माने जो माने योग साधना करने को चाहती से माने सही मध्यवर्ती अवस्था को पहुंचा पड़ो आमे जो मध्यवर्ती अवस्था अच्छी से तार किसी मूल्य ही ना किंतु जो मध्यवर्ती अवस्था को आमे उपनीत हेले आम जीवन लक्ष्य संबंध में आमे सचेतन हो पारिबा बा आम लक्ष्य निकट में आमे पहुंची पारिबा तापाई जो मध्यवर्ती अवस्थाटी दरकार से मध्यवर्ती अवस्थाटी होची आमर कारण शरीर तेणु सही यही कथा जहाँ भगवान श्रीकृष्ण कहउछन्ती सही केवल सही कथाटी जेतेबेले हबो सेतेबेले आमे ये जो श्री अरविंद कहउछन जो त्रिविध जीवन कथा से त्रिविध जीवन को आमे प्रस्तुत हो पारिबा परम आत्मसत्ता सकल वस्तु रे अछंती सकल वस्तु परम आत्मसत्तांक भितर अछंती और सकल वस्तु से परम आत्मसत्तांकर संभूति रूप ही रही बोली वेदांतर सूत्र को चाबिकाठी रूपे आमको ग्रहण करने को हबो कारण यह हूँ मूल कथा यही मूल कथाटी आमे जेते दिन जाए ग्रहण करी नाहंती सेते दिन जाए ना आमर रूपांतर हबो ना आम चेतनार रूपांतर हबो ना आमर मनर रूपांतर हबो कौन से रूपांतर भी संभव नुहे तेणु आम यह ही एक प्रकार अज्ञानता बोली श्री अरविंद दिव्य जीवन ग्रंथ में तेणु आम भितर से ही गोटे चिंता चेतना तैयारी होगा पड़ो एक हम बहुश्यामी जे एक ही आम भितर अछंती बा मु बोली कहले मो भितर जो आत्मपुरुष अछंती से आत्मपुरुष ही जे एक से बहु भाव समस्त भितर विद्यमान अछंती सर्वं खलिदं ब्रह्म बोली कहा जाए मुंडक उपनिषद रे गोटे श्लोकटे अच्छी ब्रह्मेव ईदं अमृतं पुरस्तात् ब्रह्म पश्चात् ब्रह्मा दक्षिणेश्च उत्तरेण अधः चौर्ध्वं च प्रसृतं ब्रह्मेव ईदं विश्वम् तेणु मुंडक उपनिषद कह जे पूर्वरे पश्चिम दक्षिण उत्तर ऊर्ध्व अर्धरे सबुठी सबु जगार से परम दिव्य सत्तांकर जो उपस्थिति रही से उपस्थिति को जानवा पड़ो अनुभव करने को पड़ो ताको आम ग्रहण करने को पड़ो आम से ग्रहण कर पारुना एवं ताहा ही हूँ आमर अज्ञानता तेणु ये जो जहाँ लिखा जाइए मुंडक उपनिषद रे जे पूर्व पश्चिम दक्षिण उत्तर ऊर्ध्व अर्ध सबु जगार स्थावर जंगम स्थावर अस्तावर जेते अच्छी बण बिल पहाड़ पर्वत जेते जेते जहाँ जहाँ अच्छी सबु भितरे तांकर उपस्थिति अच्छी बोली जो अनुभव हम
जो जानिबार कथा जो कहुई ताहा ए जाए आउरी प्रस्तुत होना ताहा ए जाए ए परिवेश बा ए विश्व प्रकृति आउरी तैयार होना आमे केवल खाली मुंडक उपनिषद लिखाई ताको आमे पढ़ुचु जानुचु किंतु आमे प्रस्तुत होना किंबा आम परिवेश रे प्रस्तुत आम परिवेश की प्रस्तुत हेबा पई आमे केबे हेले सततः चेष्टा भी मध्य करिना तेणु आम परिवेश यहीपरि तैयारी हेबार जो चेष्टा जो करवा निजे तो आग उदाहरण हेले तापर जाके आमे तैयारी करवा किंतु आमे निजको मध्य प्रस्तुत करि पारु नाहु तो आम परिवेश को तैयारी करवा तो दूरर कथा तेणु ये जो परिवेशटी ए पर्यंत समस्त तैयारी होना किंतु यार झलक आमको मिले ऋषि आश्रम जेहेतु वेदांतर सूत्र रे परम आत्मसत्ता सकलंक ठारे समान संभूति रूप रही प्रभु श्री अरविंद आशावादी होइछन्ति जे विश्व प्रकृति दिने निश्चय ए परिवेश को आपणई नेब निश्चित भाव हम एटा होची प्रभु श्री अरविंदंकर अभिप्सा जोग समन्वय प्रभु कहते जे विश्व प्रकृति जो जोग साधना करुछि तार शेष लक्ष्य होछि जे विश्व प्रकृति रे परम आत्मसत्तांकर भौतिक अभिव्यक्ति हो भौतिक अभिव्यक्ति हो माने कोन ना केवल समस्ते जिते सबु थिबे स्थावर अस्थावर जीव जंतु गछ वृक्ष मनुष्य जिते जहा जहा थिबे समस्ते केवल सही दिव्य सत्तांकु सही परम आत्मसत्तांकु ही अभिव्यक्त करुथिबे एई भली एक परिवेशटी तैयारी हो तेणु ये जो परिवेशटी तैयारी हबो ता पई विश्व प्रकृतिर भूमिका रही एवं विश्व प्रकृति जहा करिवो सेटा होछि तार लक्ष्य सेटा होछि तार जोग साधना अतएव आमर प्रकृति सचेतन हेले आमे माने सेई सुजोग को आपणई नै परिबा किंतु विश्व प्रकृति द्वारा कार्य करुछि अधिकंतु आमे माने यदि नीरव रहिबा तबे तार कोनोसी फल मिलिबो ना एवं नीरव रहिबार किछि आवश्यकता मध्य नाही जेतेबेले विश्व प्रकृति जोग साधना करुछि आमे मध्य सेई समय जोग साधना करबा उचित कारण विश्व प्रकृति जो विवर्तन धारा रही से विवर्तन धारा रे विश्व प्रकृति जहाँ निज पाई प्रस्तुत करने को चाहूँगी ताहा तो अवश्य हम ताकू तो कहीं अटकई पारे नहीं आम तो कहीं अटकई पार ना कारण ताहा हूँ दिव्य विधान एवं दिव्य विधान सहित आमे माने निजକୁ जदि संयोग न करवा तबे आमे माने आवश्यकता यही संसार भितर बंचीबार रहिबो नाही प्रभु कहते जोग समन्वय बट इफ प्रोग्रेस ऑल्सो इज वन ऑफ द चीफ टर्म्स ऑफ वर्ल्ड एक्जिस्टेंस एंड ए प्रोग्रेसिव मैनिफेस्टेशन ऑफ द डिवाइन द ट्रू सेंस ऑफ नेचर कैपिटल N नेचर दिस लिमिटेशन ऑल्सो इज इनवैलिड इट इज पॉसिबल फॉर द स्पिरिचुअल लाइफ इन द वर्ल्ड एंड इट इज इट्स रियल मिशन टू चेंज द मटेरियल लाइफ into its own image, the image of divine. प्रभु कहते जे प्रोग्रेसटा होची इनएविटेबल प्रकृति जो आग को बढ़ुची जो विवर्तन धारा आग को जाउची दैट इज इनएविटेबल ताकू कहीं अटकई पारिबो नाही वर्ल्ड एक्जिस्टेंस माने विश्व प्रकृति एवं से जो आग को जो गति करुच्ची आग को जो बढ़ुची से तार जोग साधना करुच्ची एवं से जोग साधना माध्यम रे सी से परम आत्मसत्ता को अभिव्यक्त कर किंतु आमे जदि आमे निजको लिमिटेशन करवा परिवर्तन हेबा पाई जदि लिमिटेशन रखिबा तबे से प्रकार लिमिटेशन होची इनवैलिड से शब्द कहउचंती इट इज पॉसिबल फॉर द स्पिरिचुअल लाइफ इन द वर्ल्ड तेणु सबुठ भल हम कौन ना जिते बड़े विश्व प्रकृति प्रस्तुत होउची जे स्वयं सही परम आत्मसत्तांकर अभिव्यक्ति पाई सेते बेले आमे माने कौन करबा कथा श्रीरंद कहउचंदी जे आमे माने समस्ते जणे जणे स्पिरिचुअल लाइफ रे बंचिबा पाई चेष्टा करबा कथा कारण ताहा ही हबो विश्व प्रकृति सहित आमर योगदान एवं सहयोग मध्य
तेणु आम जब सहयोग करवा से कार्य आहरी त्वरान्वित हम जदि आम सहयोग न करवा कार्य किंतु हम कारण विवर्तन धारा को कई अटकई पार ना विवर्तन धारा जहाँ ए जाए विवर्तित हो चली से अवश्य हम ही हम और आगामी जो संभावना अच्छी से संभावना को से कार्यकारी कर कारण आगामी संभावना हूँ कौन ना मानिफेस्टेशन ऑफ द डिवाइन भगवान अभिव्यक्ति हम यह से कर तेणु जदि आम मैंने सहयोग करवा तेरे कार्यटी आग को बढ़ शीघ्र हम जदि आम सहयोग न करवा विलंब हम किंतु कार्यटी हम ही हम ए कौन सन्देह ना तेणु से जो परम सामर्थ्यर योजनाटी विश्व प्रकृति करुछि ताहा मनुष्यर भूमि रे अभिप्रेत होई रही कारण मनुष्य माने जेतेबेले जागृत हेबे मनुष्य मानकर जो क्षेत्र जो शरीर रही दिव्य शरीर से दिव्य तत्व रे जेहेतु तैयारी होती शरीरटी तेणु से जेतेबेले जागृत होई उठिबे मनुष्य मानकर शरीर जेतेबेले जागृत होइतिबो सचेतन होई उठिबो तेबे कार्यधारा टिके सहज होइजिबो अतएव आम जीवनर समग्र प्रणाली और समग्र लक्ष्यटी सत्तारे अवस्थित रहितिबा उपरोक्त तीनोटी जाक उपादान पारस्परिक क्रियात्मकता द्वारा ही कार्य करने को पड़े तेणु आम जदि प्रकृतिर रूपांतर विश्व प्रकृतिर रूपांतर सहयोग करने को चाहिए श्री अरविंद कहते आम गोटे आध्यात्मिक जीवन में बंचा एवं से जो आध्यात्मिक जीवन में बंचा योग साधना क्षेत्र में ये जो तीनोटी त्रिविध जीवन कथा प्रभु कहते से त्रिविध जीवन को पारस्परिक क्रियात्मकता तार जो कार्यधारा रही से कार्यधारा को नहीं आम आग को बढ़ा तेणु ये जो आग को बढ़िवार जो प्रक्रियाटी आम भितर तैयारी हम आम जब प्रकृत में निरीक्षण करवा ये जो तीनोटी त्रिविध जीवन कथा प्रभु श्री अरविंद कहते आम जदि निरीक्षण करवा जदि देखा तेबे ये जो तीनोटी उपादान कथा श्री अरविंद कहते से आमर मनर तीन प्रकार कार्य दक्षता सहित संपर्क अच्छे मनर तीन प्रकार कार्य दक्षता आम प्रकृति और विश्व प्रकृति भाग 2 रे ताको आलोचना करुथिले जे मनर तीनोटी कार्य दक्षता अच्छी सॉरी प्रकृति और विश्व प्रकृति भाग 1 प्रथम भाग रे आम आलोचना करथिले जे मनर तीनोटी कार्यधारा अच्छी गोटे होची मटेरियल माइंड आ गोटे होची इंटेलेक्चुअल माइंड आ गोटे होची सुप्रा इंटेलेक्चुअल माइंड ये जो मनर तीनोटी कार्यधारा रही ए तीनोटी कार्यधारा सहित ये जो त्रिविध जीवन कथा आम आलोचना करुछंती से त्रिविध जीवन सहित तार गोटे संपर्क अच्छे जदि आम निरीक्षण करवा तेबे प्रथमटी सहित आमर मटेरियल माइंड रो जोगाजोग अच्छी संपर्क अच्छी द्वितीयटी सहित इंटेलेक्चुअल माइंड रो संपर्क अच्छी और तृतीयटी सहित सुप्रा इंटेलेक्चुअल माइंड रो संपर्क अच्छी जहाँ सुप्रा इंटेलेक्चुअल माइंड बोले आम कहूँ ताहा होची प्रकृत में सूक्ष्म मनर कार्य तेणु से जो सूक्ष्म मन रही से सूक्ष्म मन जितेबाला जागृत हम सेतेबेले आमे ये जो आलोचना करुछंती ए आलोचनार आवश्यकता नथिबो कारण जितेबाला सूक्ष्म मन जागृत हो ये सब गुण गुड़िक ता भितर तैयारी हम आपे आपे तैयारी हम से गुण गुड़िक कारण सूक्ष्म मन जितेबाला जागृत हम सेतेबेले आमर मन प्राण एवं शरीर जो रही से एक उच्चतम शक्ति संजोग रे तार जीवन टी सेतेबेले चलुथिबो तेणु से जहाँ करिबो कार्यक्रम सबू ताहा उच्चतर शक्तिर प्रभाव द्वारा ही करिबो ताहा निजर कार्य भितर ताहा नथिबो तेणु ये जो तीनोटी उपादान विश्व प्रकृति मध्य भिन्न भिन्न रूपायित भाव अछंती तेणु भिन्न भिन्न रूपायित हेले भी आपणा पथरे अग्रसर हो जिवा संगे संगे मनुष्य ए तीनोटी को एकत्र संयुक्त करि पारिबो जदि से चाहे तेणु ये तीनोटी को संयुक्त करिवार मूल औषधि हूँ कौन ना से शरीर को से कारण शरीर कर तेणु आम जदि चाहिबा जे मो शरीर कारण शरीर हम जहाँ भगवान श्रीकृष्ण कहते तेणु आम चाहिए करिपरिबा कर्म करवा कि कर्म फल आशा नथिबो
এইଭଳି जो कर्मटी तैयारी हम चेतनाटी तैयारी हम से चेतना को नहीं आम जदि अग्रगति करवा आग को बढ़िया जे आम भितर तेज कौन हम ना आम भितर सुप्त भाव देवत्व को प्रकाश कर ताहा ही होउछि परिपूर्ण मनुष्य जन्म। मनुष्य जन्मटी सेतबेले परिपूर्ण हम जितेबेले आम भितर लुकायित भाव दिव्यत्व को आम प्रकाश कर परिपूर्ण मनुष्य परे जेतेबेले आम परिपूर्ण मनुष्यटी हो पारिबा सेतेबेले ये जो सूक्ष्म मन अच्छी से सूक्ष्म मनर कार्य सरे नहीं ता भितरे कारण से अनेक स्वप्न देखे एवं से स्वप्न भितर अच्छी जो परिपूर्ण मनुष्यटी हम से परिपूर्ण मनुष्य तो अमरत्व निश्चित भाव आवश्यकता रहा तेणु से जो स्वप्न देखे ता भितर से भावे तार परवर्ती लक्ष्य से करे जे से गोटे अमर हेब कारण मनुष्य केबे मरिबा को चाहे नहीं केबे हेले चाहे नहीं ए कथाटी केवल कथबार्ता छल नुहे ईश उपनिषद भी कहुई विद्यांश अविद्यांश यस्तद वेदो भयंस अविद्याया मृत्युं तीर्त्वा विद्यायां मृतं स्नुते तेणु विद्या सहित अमरत्वर संपर्क अच्छी अविद्या सहित मृत्युर संपर्क अच्छी जेहेतु आमे समस्त मृत्यु भितर पड़िछंती तेणु आमे अविद्या को केही हेले छाड़ी ना तेणु जितेबाला आम अविद्या को छाड़ा सेतबेले विद्यार गुण गुड़िक ही आम भितर प्रकाशित हो अविद्यार गुण गुड़िक कहले कौन ना काम क्रोध लोभ मोह हिंसा कपट मिथ्या द्वेष जिते जिते सब गुण रही ये सब गुण गुड़िक हूँ अविद्यार लक्षण तेणु जितेबाला आम अविद्या को त्याग करवा सेतबेले विद्यार गुण गुड़िक आपे आपे आम भितर प्रकाशित हो एवं ताहा ही हम दिव्यत्व प्रकाश करिवार एक माध्यम तेणु विद्यार गुणधर्म को जदि आम देखा तेबे उपरोक्त तीनोटी उपादान समाहार जो जीवन रही एक परिपूर्ण मनुष्य जीवन को ही ताहा बुझाए आम अविद्या गुण गुड़ी को त्याग करवा माने विद्या गुण गुड़ी को ग्रहण करवा कारण शरीर प्रस्तुत करवा एवं से जो तीनोटी जो जीवन रही त्रिविध जीवन रही से त्रिविध जीवन को नहीं आम जीवनचर्या जदि आम तैयारी करवा तेबे ताहा ही हेब एक परिपूर्ण जीवन एवं से जो परिपूर्ण जीवनटी हम से परिपूर्ण जीवनटी ही मनुष्य मानक भितर अमरत्वर संभावना को तैयारी करिवो संभावना अच्छी किंतु तैयारी होई ना संभावना अच्छी संभावना तैयारी होगाटा हूँ अलग कथा कारण संभावना तैयारी है माने तार फाउंडेशन तैयारी है से फाउंडेशन तैयारी है तेणु अमरत्व जो हम मनुष्य तार जो फाउंडेशन हम से फाउंडेशन हम यही बाटे गोटे कारण शरीर हम एवं ता भीतर जो अविद्या गुण गुड़िक अच्छी से अविद्या गुण को से परित्याग कर हम तेणु मनुष्य अमरत्वर संभावना अच्छी किंतु व्यक्तिर शरीर हूँ अस्थायी जेहेतु विश्व जगत को तैयारी करुवा चेतनाटी भिन्न भिन्न रूप धारण करे से चेतनाटी हूँ केवल स्थायी कारण से भिन्न भिन्न रूप से धारण कर प्रक्रिया क्रमशः चली विश्व प्रकृति सांगरे एवं विश्व प्रकृति जो क्रम अग्रसर प्रक्रिया उद्भिद प्राणी इतर प्राणी मनुष्य जमती सब परिवर्तन घटी चली तार मूल कारण टी हूँ जे जड़ भितर मनर क्रिया से संभव हो तेणु से ही मनर क्रिया को नहीं विश्व प्रकृति जबे से उपरोक्त से उपादान सबू जो तीनोटी जीवन जो उपादान रही त्रिविध जीवन कथा कहते ताकू को आधार करी जेतेबेले मनुष्य स्वीकार करिवो से आधार को नहीं मनुष्य निज को स्वीकार करिवो परिवर्तन होगा आग को बाहर तेबे मनुष्य स्तर परिपूर्ण मनुष्य स्तर को पहुंचवा अवश्यंभावी हो कारण ये हूँ विवर्तन धारार नियम उद्भिद प्राणी स्तर को इतर प्राणी जमी मनुष्य स्तर को आसला सेमती मनुष्य स्तर गोटे परिपूर्ण मनुष्य स्तर को आसो मनुष्य स्तर सांगे सांगे अमरत्व हो मनुष्य स्तर परिपूर्ण मनुष्य स्तर को आसो परिपूर्ण मनुष्य स्तर को आसिले अमरत्व कथाटी आसीज तेणु ये जो रूप गुड़िक सब रही परिपूर्ण मनुष्यर कथार जो रूप गुड़िक अविच्छिन्न भाव में उत्पन्न कर रखा ही भौतिक अमरत्वर एकमात्र संभावना
यही गुणगुण तार अर्थ हूँ कौन ना विश्व प्रकृति भितर जो मैंने सब रे एमती केते गुड़िया परिपूर्ण मनुष्य मानक जन्म देवाक पड़ो एवं केते गुड़िया परिपूर्ण मनुष्य जो जन्म हे तार परवर्ती संभावना हूँ जे एमती केते मनुष्य जन्म हे जो मैंने कि अमरत्वर उपादान को लेकिन या एवं जो परिवर्तन अवश्यंभावी ताहा केवल विशुद्ध मनर विशेष कार्य विशुद्ध मन कहले कौन ना आम आलोचना करते प्रथम भाग में प्रकृति विश्व प्रकृति विशुद्ध मन हूँ कौन ना जो मनटी जड़ मन ठारू मनर जो तीनोटी कार्यधारा रही तो जड़ मनर कार्य टोटाली नथिबो माने जीरो हो जितेबाला जड़ मनर कार्य जीरो हो तार मनटी विशुद्ध मन बोली कहब तेणु विशुद्ध मन जितेबाला तैयारी हम ये परिवर्तन आगक बढ़ो एवं यही विशुद्ध मनर लक्षण हूँ बहुमुखी पूर्णता एवं आपणार क्षेत्र में मन असीम एवं अंतहीन जो संभावना ता भितर अच्छी सी हूँ एक शुद्ध मनर लक्षण जोग संबंध ग्रंथ प्रभु कहते फॉर माइंड मन कहले कौन से विशुद्ध मन जहाँ आलोचना कर अनलाइक बॉडी लाइफ इज इनफाइनाइट इन इट्स फील्ड इलास्टिक इन इट्स एक्सपांशन इजिली वेरिएबल इन इट्स फॉर्मेशंस जहाँ कथा आम आलोचना करते जे विशुद्ध मन शुद्ध मन हेले कौन हम ना शुद्ध मन हेले सी इजिली अति सहजरे कौन जिन को ग्रहण कर अति सहजरे से नमनीय हो पार अति सहजरे से आगक बढ़ी पार अति सहजरे तार चेतनार उन्नति कर चेतनार अग्रगति कर किंतु विशुद्ध मनटी आमर थिबा कथा किंतु आम मैंने समस्ते जड़ मन द्वारा विशेष भाव में परिचालित हो बाह्य चाकचक्य विलास व्यसन ये भितर जो आम बुड़ी जाऊँ ता द्वारा कौन मन आम विशुद्ध हुए ना तेणु गोटे विशुद्ध मनर आवश्यकता अच्छी यही रूपांतर कार्य तेणु आम यही त्रिविध जीवन उपरे जहाँ प्रभु जोग समन्वय कहते आम उपसंहार करवा दुईटी पॉइंट उपरे आम उपसंहार करवा गोटे पॉइंट है आमर एक विशुद्ध मन दरकार जार लक्षण हूँ सीमाहीन परिवर्तन और बहुमुखी पूर्णता जहाँ बहुमुखी पूर्णता ताहा ही परिपूर्णतार पथ एवं ताहा ही अमरत्व दिगरे प्रस्तुतिर पथ मनुष्य यही स्थिति को उपनीत होला बेलू सी निजको दिव्य विधान परिणत कर सारी एवं जो महासंपदटी सकल वस्तुरे समान भाव अवस्थित रही सी होती परम आत्मसत्ता यही विश्व जगत तथा विश्व जगतर बाहर समान भाव आनंद प्रेरक हो रही परम आत्मसत्ता से ही महासंपदर उपलब्धि करवा मनुष्यर अधिकार भितर को आसीज जहाँकि वर्तमान होना ओ मनुष्य जीवन एक आध्यात्मिक जीवन गौरव अर्जन कर तेणु ये जो कथाटी कहती ये समग्र माने सबु मनुष्य मान कहुई एमती तो केते जन भी अच्छा मुनि ऋषि माने जोग सिद्ध पुरुष माने जो माने कि तांको जीवन रे से माने अनुभव करछंती उदाहरण होती आमर श्री अरविंद एवं माँ किंतु समस्त मनुष्य कथा को जो देखा ताहा ए पर्यंत होई नाही द्वितीयटी होची विश्व प्रकृतिर जो उद्देश्य रही जे सर्वभूतरे परम आत्मसत्तांगर परिप्रकाश करिवो तीनोटी चरणर संयोगीकरण माध्यम आम आलोचनार आरंभ भी ये कथा होतिले सही उद्देश्य पूर्णांग हम केतेबेले ना जेतेबेले त्रिविध जीवनर पारस्परिक क्रियात्मकता जो रही पारस्परिक क्रियात्मकता ता सहित जोड़ी हो विश्व प्रकृतिर तीनोटी चरण सहित त्रिविध जीवनर जो पारस्परिक क्रियात्मकता रही सहित जोड़ी हो सेतेबेले कौन हम ना सर्वभूतरे परम आत्मसत्तांकर परिप्रकाश हो विश्व प्रकृतिर जोग साधना और आमर जोग साधनार जितेबाला समन्वय घटो सेतेबाला ए जगत दिव्य जगत रे परिणत हेबो एवं यह ही आम समस्तंकर ध्येय हेबा उचित एवं यह ही पूर्ण जोगर मूल तत्व जहाँ आम पूर्ण जोग कथा होचु तार मूल तत्व भी एटा जे विश्व प्रकृतिर जो तीनोटी चरण रही तार जो पारस्परिक क्रियात्मकता एवं त्रिविध जीवन जो पारस्परिक क्रियात्मकता ये दुटा जोड़ी हो जो जोड़ी हो पूर्ण जोगर मूल तत्वटी
अभिव्यक्त हम। अतएव विश्व प्रकृति तो तार जोग साधना कर चली किंतु मनुष्य को ही यही तात्पर्य को बुझा एवं सही विश्व प्रकृति बा विश्व माता को भूल बुझा ताहार अवज्ञा करवा बा असदुपयोग करिवार जावतीय पूर्व संस्कार को आमको परित्याग करने को पड़े। विश्व प्रकृति को केबे हेले नष्ट करने अवहेला करने आम केबे चाहू ना। सही जननीर विश्व प्रकृति बा विश्व मातांकर जननीर सर्वोच्च आदर्शटी को उपलब्धि करने लगी सर्वोच्च आदर्श होती कौन ना परम आत्मसत्ता को से सबु स्थान से अभिव्यक्त करिवो। यह हूँ तार लक्ष्य। से लक्ष्य सहित आम मैंने निजक सामिल करवा एवं तार जो कार्यधारा रही से कार्यधारा गुड़िक सहित आम मैंने निजक जोड़ा और आम भितर से अभिष्टाटी तैयारी हवा उचित जे सकल भितर से परम आत्मसत्तांकर अभिव्यक्ति हो। समस्त को धन्यवाद। वंदे मातरम।